to SFL Challengers. Aaj hai fourth fight night. The winner, Manjeet. In the blue corner, Sandeep. मैं तो सबको miss करूंगा ही, लेकिन सब मेरे को बहुत ज़्यादा miss करेंगे, मुझे पता है। जब मैं उस door से बाहर जा रही थी, तो मुझे पता था कि ये platform मुझे वापस नहीं मिलेगा। There are a lot of contestants that have left the house before, 8 to be precise. But this time, you know, Lipika leaving the house was way too emotional. Because we were so close. I never thought that I'd go that emotional for somebody, but I really got attached emotionally with Lipika. Come on, Andrew, don't stop. From the time she's left, time has gone like so slow and I just don't know what to do. अभी ऐसे लग रहा है जैसे खाना भी पकने को इतना टाइम लगा रहा है। नहीं तो पहले खाना भी इतना जल्दी पकता था। A lot of love out for you. When I woke up in the morning, I was thinking about the fact that my fight is coming on the next day. And the first semi-final is between me and Isaac. I just have to train and train and then keep my thoughts clear. After that, we went down to practice. So we all got ready, picked our bags up, and as the coaches, we got the cue, we headed out and fell into our positions. Good afternoon, fighters. Good afternoon, sir. I like the fighters to come forward first, the ladies, with your opponents, and do a face-off. This is the second step that I have to pass for my father's dream to complete. I want to fight for my family. Gentlemen, come forward. This is a challenge to myself, not an opponent in front of me. I am working the most for my family, my mother and my wife. All the best. We have to train hard. Quiet, please. So today we continue to train and prepare and look forward for a good fight once again this weekend and the weekend after that. Okay, respect. It feels great coming into the semi-finals. No more challengers, now we're fighters. And now I'm looking forward to be the champion. Monica, with Dan, Priyanka, with me, Manjeet, with Dan, Berlin, with me. It was a circuit training, which is a mixture of all different exercises and different routines. Let's go! Start now! My kicks are not that great, and working out with Daniel, I think it's a great thing for me because I like to mix my fights. One, two. Back. Go. What I've noticed in Rajinder, in his training and his sparring sessions with coaches, I think he's got really good stand-up game. His kicks aren't that good. We are more or less the same. Sanya ma'am, main punching karwa rahe the padding se aur nisab mein knees bhi karwa rahe the. Punch aur knees, dono ka combination agar fight mein chale तो बेटर होगा। I work with Gerlin about Monica's takedowns. I show her how to escape. She learned very fast, and I think that she will make it. पहले मैंने कभी DJ सर के साथ इतनी प्रैक्टिस नहीं की जितनी अब मैं कर रही थी। इस वीक मेरा बहुत अच्छा गया कि मैंने सबसे कुछ ना कुछ सीखा है। You do with the hands like. मैंने डीजे सर से सिर्फ ये सीखा कि भाई मुझे नी किस टाइम यूज़ करने और जो मेरी किक है कि उसको
कौन से टारगेट पे किस टाइम बैलेंस बना के रखना है। I loved it, and these are the kind of trainings which are really hardcore and, you know, really tough. But then this is what we need. Really made us dance. She kept striking at us. She's so fast, you know. Each time you'd strike the pad, she hit you with the same hand. Every training is different. This training was important because they changed the coaches. Isaac, he is very good on training, very good first fight, and it will be very interesting. We need to wait to see. So, mila jula kar wo practice session jo thi kafi achhi aur semi final mein pahunchne ke baad pehli training aisi thi jiske hum logo ki halat kharab ho gayi thi. Our training session got done and we were just chilling and relaxing. Oh. My sister. I saw my sister walking in with my brother and my niece. You're fighting on Saturday, right? Which is more nice. It's very good. Yeah. Not very good from outside. She saw my face and then kind of broke into a smile because she recognized me immediately. It's been 1 month here, actually, exactly. My cousin, he was telling me that the whole village folk, they had come to know about me being in the show, and they were all backing me up and eagerly waiting for the next episode to happen. I think he's grown quite healthy, and I think he's looking quite strong and much more confident after all the workout and experiences he's had with SFL. Woke up early morning, went down, had like, you know, a wash and stuff. हम लोग तैयार हुए और प्रैक्टिस के लिए बाहर निकले. डांसर और सानिया मैम आए थे. गुड मॉर्निंग फाइटर्स. गुड मॉर्निंग सर. आपका जो एंड का जो गोल है वो सिर्फ यहाँ पर सेमीफाइनल्स फाइनल्स खेलना नहीं है. आपका एंड का गोल है आपका एसएफएल कॉन्ट्रैक्ट. और एक बार आपको एसएफएल कॉन्ट्रैक्ट मिला तो आपको इंटरनेशनल फाइटर्स के साथ खेलना है. जिस मकसद से मैं आया था तो वो पहली सीढ़ी तो मैंने पार कर ली है जब मैंने पहली फाइट जीता था. और मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि मैं सेमीफाइनल को जीतूं. जब आप इंटरनेशनल फाइटर्स के साथ खेलोगे तो वो फाइटर्स एक पूरा एमएमए गेम प्लान के साथ आएंगे. सिर्फ स्टैंड अप या सिर्फ ग्राउंड के साथ नहीं आएंगे. सो अभी ये जो बाकी जो हफ्ते हैं इट इज़ योर रिस्पॉन्सिबिलिटी टू ट्रेन एंड इम्प्रूव योर गेम. टेंशन भी है, नर्वसनेस भी है, बट लेकिन अपना 100% देंगे फाइट के अंदर. So all the best for the semi-finals fights, and let the best man and woman win. Thank you, sir. Girls, today I will change your plan. I see that you are prepared for training here, but we will not train here. I will take you outside to train on the air a little bit. हम लोगों को बहुत अच्छा लगा ये जान के कि हम लोग बाहर जाने वाले हैं. आज कुछ करेंगे, कोई एक्टिविटी होगी आज बाहर जाके. We are like, damn man, these girls are gonna go out and we're just gonna do our regular training in the gym. Today we're not going to train here. We're going somewhere else. So we were like, all right, fine. This is what we're talking about, you know. Someday go outside and train. It's going to be fun. Everybody okay? Yes, sir. सबसे पहले दिमाग में आया था कि ये कैसी ट्रेनिंग है कि लड़के अलग ट्रेनिंग करने जा रहे हैं, लड़के अलग ट्रेनिंग करने जा रहे हैं. फिर दिमाग में जैसा कि पहले जो होता है हर वीक में कुछ ना कुछ सरप्राइज मिलता रहा, तो दिमाग में यही था कि शायद हो सकता है कुछ नया सरप्राइज होने वाला हो. जब हम बूट कैंप से निकले बाहर ट्रेनिंग करने जाने के लिए तो रास्ते में सब अपने अपना गेस कर रहे थे, आइडियाज़ दे रहे थे क्या होने वाला है, कहाँ ट्रेनिंग करने वाले हैं, ट्रेनिंग होगी या कोई गेम होगा या चैलेंज होगा. सबके अलग अलग व्यूज़ थे. जब हम लोग मॉल के सामने पहुँचे दिमाग में सबसे पहले ये चीज़ आई कि आज मॉल में ट्रेनिंग कैसे होगी. Once we entered Provoke, I was thinking to myself, okay, this is going to be something different. So this is your training place for today. There's so many things involved in being a fighter. लेकिन एक दूसरे एलिमेंट भी है. फाइटर को क्लासी भी बनना पड़ता है. इतनी खुशी हुई तो चाहे आज हम लोगों का दिन है, आज जो हम लोगों की मस्ती है
वो डबल हो गई। I'm going to style you today in a way that you can probably go out partying at night. We were pretty excited when we got to know, you know, you're going to wear good clothes, you're going to wear suits. All right, fighters. थोड़ी सरप्राइज हुए मुझे यहाँ पे देखकर. Well, आज का दिन, it really is full of surprises. उसका पहला सरप्राइज पॉइंट ये है कि आज आपकी ट्रेनिंग नहीं है. जब सुप्रीम ने बोला तो बहुत मन में खुशी हुई, सबके मन खुश हो गए. बहुत ज़रूरी है कि आप कैसा उठते हैं, बैठते हैं, रहते हैं, दिखते हैं, वो सब एक पैकेज बनाता है. थोड़ा सा, चाहे वो एक हिंट ही क्यों ना हो, लेकिन ग्लैमर का हल्का सा स्प्रिंकल बहुत ज़रूरी है. गर्ल फाइटर इन ड्रेस, इट्स नॉट सो नॉर्मल. Manjeet. Everyone's looking at Manjeet. Why is that? You think she's a daredevil, like will not like dressing up? She can wear jeans, maybe. They are fighters, and they doesn't like skirts and dresses. So go ahead, ladies. Have some fun. ये boys का section है. Boys का. यहाँ से हम कुछ नहीं ले सकते. I think this will suit you better. So please try this. लड़के कहाँ हैं? वैसे किक हवा में जा रहा है, किक मारते हो तो 100% लगना चाहिए. मुझे फीवर और कोल्ड है. चारों तरफ कपड़े थे लेकिन थोड़े शॉर्ट्स थे क्योंकि हमने कभी शॉर्ट्स मिनी स्कर्ट्स वगैरह कभी डाली नहीं. I think this is got like a really nice print. You can style it out with a shirt. They don't have a moment. She didn't want even to try a dress or skirt or anything similar. लड़की की तरह दिख रही है, मुझे नहीं चाहिए. Isaac, wow. We have the formal look for you, as pink. I said. Yeah, Isaac, pink. Yes. If my family or my friends, whom I have known, if they know that I've worn a pink shirt or anything a little colorful on me, they would really laugh. I like this one. It's nice. That's not bad. Yeah. It's good. I think this will suit you better. Okay. Along with the blazer. I'm giving you. So please try this. फ्रॉक में उस टाइम मैं कंफर्टेबल महसूस नहीं कर रही थी क्योंकि वो यहाँ तक था और बहुत अजीब सा लग रहा था उसको पहन के मुझे. पहले तो ऐसा लगा फाइटर अंदर गई है, उसके बाद में बाहर आई तो ऐसा लगा था मॉडल बाहर आई है. वहाँ पे एक वन पीस था, वो परफेक्ट मेरे साइज का था. फिर मैंने जब उसे डाला तो लग रहा था कि हाँ मेरे लिए रखा है, मेरे लिए ही बना है. जब प्रियंका ने ड्रेस पहने तो वो बहुत अच्छी लग रही थी, मतलब हॉट लग रही थी कह सकते हैं हम लोग. पहली बार हम लोग बाहर जाकर इतने बड़े शोरूम में और प्रोवो के कपड़े पहन रहे हैं तो काफ़ी अच्छा लग रहा था. हाँ पूरा एंड तक, अभी टर्न इधर तक आ जा. हाँ टर्न, हाँ पॉक बैक. संदीप काफ़ी अच्छा लग रहा था, कोट पैंट में ऐसा लग रहा था कि वो किसी मॉडलिंग के लिए जा रहा है. आई सिलेक्टेड ब्लैक पैंट, ब्लैक शर्ट एंड अ डिसेंट ब्लेजर. ये बॉयज का सेक्शन है, बॉयज का. यहाँ से हम कुछ नहीं ले सकते. सुप्रीत जब टॉप देखने के लिए बोलती थी कि ये कैसा है, ये कैसा है, वो कैसा है, सब लड़कियों वाली दिखाती थी, तभी मुझे बहुत गुस्सा आता था उसके ऊपर. अच्छा इसमें से कुछ चाहिए तो फिर कुछ तो चूज करना पड़ेगा ना. वो नहीं पसंद तो क्या पहनेगा. ये तो प्लेन है. क्या इसमें क्या प्रॉब्लम है? I didn't see too much of what I liked there, so I thought, okay, maybe I should do something with jeans. And I pick up a pair of jeans and a shirt and a blazer. We actually beg them, please, can you wear the dress? मुझे बॉयज के कपड़े ज़्यादा पसंद हैं और मुझे लग रहा था कि मैं बॉयज के कपड़े लूँ पहनने के लिए. Where is Manjeet? Manjeet? Oh.
हील ड्रेस पहना था सानिया मैम ने, तो एकदम फटाका लग रही थी. डैनियल सर व्हेन ही केम आउट फुली ड्रेस्ड ही लुक्ड रियली स्मार्ट. ऐसी ट्रांसफॉर्मेशन मैंने नहीं सोची थी जब मैंने सुबह सरप्राइज के लिए आपको इनवाइट किया था. बट दिस इज ग्रेट स्टफ. आई एम हैप्पी एंड यू शैल बी हैप्पी एज वेल, क्योंकि ये तो सरप्राइज का सिर्फ एक पार्ट है. अभी आगे क्या होगा ये तो आपको हमारी नेक्स्ट सरप्राइज के वेन्यू पे पता चलेगा. सो फॉर नाउ कीप गेसिंग. वो मॉल से निकले, फिर हम लोग अगले सरप्राइज के लिए VLCC गए. LCC पहुंचे और क्लियर था कि मेरे को वो होने वाला है, बट ये नहीं पता था कैसे कैसे क्या क्या होने वाला. आपके सरप्राइज का पहला पार्ट हो चुका है. आपने बहुत अच्छे अच्छे कपड़े चूज किए, आप बहुत ही अच्छी लग रही थी उनमें. लेकिन एक जो औरत की खूबसूरती को निखारने की जब बात आती है तो सिर्फ कपड़े जो है वो एक एलिमेंट होते हैं, उसमें और भी चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं. तो इसलिए आज हम आपको लेकर आए हैं आपके सेकेंड पार्ट ऑफ सरप्राइज के लिए टू VLCC. Alright girls, look excited a bit more. Gentlemen, our surprise continues and we are here at VLCC. I just started feeling feminine, feel very awkward actually. So, after you Tanya, let's move yes, in. Let's please do it. Haan, so tu 7 saal chota dikhega. सबसे पहले तो पता नहीं कौन कौन सी वो क्रीम लगा रहे थे, फर्स्ट एक्सपीरियंस था उसमें. तो अजीब सी फीलिंग आ रही थी क्योंकि पहले कभी किया नहीं, हमेशा फाइटर्स रहे हैं, शाय फील कर रहे थे. Who is this girl? Oh no, now you're not anymore. I got a mother, a sister going to beauty parlors, getting this facial done and coming back home and they look brightened up and stuff. So it was very awkward, very weird. मैंने कभी अपनी लाइफ में थ्रेडिंग नहीं करवाई थी क्योंकि पार्लर में कभी नहीं गई मैं. थ्रेडिंग जब वो कर रही थी तभी ऐसा लग रहा था कि अगर रिंग में 4-5 पंच खाऊं तो वो अच्छा है इससे. Some of the guys did not even know what a manicure and pedicure mean. Sandeep, he's like, so pedigree kya hai? Ye pedigree kya karne wale? Maine acha nakhun kaatne ko pedicure, kyunki humne naam to suna tha par pata nahi tha ye kya cheez hai ye. तो ऐसा लग रहा था कि सिंपल है तभी अच्छे दिखते हैं, क्यों खुद को मतलब चुड़ैल बनाने की कोशिश कर रहे थे. उसके बाद मैंने जब हेयर स्टाइल हुआ तो मैंने अपने जो मेरा हेयर ड्रेसर था मैंने उससे कहा भाई बिंदास स्टाइल दे मेरे को, जैसे सलमान खान जैसे लुक करता है टाइगर की तरह, तो बिल्कुल मेरे को ऐसा कोई लुक दे. तो एक ये अपने आप में एक नया एक्सपीरियंस था, मेरे को काफ़ी अच्छा लगा. मैं सोच रहा था बस आज इसकी बहन की मेरे को आज मज़े ले रहे हैं. सबने एक अलग स्टाइल, सबने ज़्यादातर स्ट्रेट बाल करवाए थे, थोड़ी डिफरेंट लुक. स्ट्रेट तो मेरे ऑलरेडी है और मैंने सिर्फ अकेले ने कर्लिंग करवाई थी तो सबसे अलग मैं दिख रही थी. जब लास्ट में सब कुछ मेकअप और होने के बाद हमने ड्रेसेस पहनी अपनी और शीशे में देखा तो खुद को ही पहचान में नहीं आ रहा था कि ये मैं ही हूँ. VLCC में आने के बाद जो एक्सचेंज दिया गया, नया लुक दिया गया, वो बहुत अच्छे लग रहे थे सबके सब. पूरी फॉर्म में आ चुके थे हम लोग और मैं अपने आप को देख के बहुत खुशी हुई कि आज फाइनली मेरे अंदर कोई चेंज आया है. अभी कहते हैं अभी तो शुरुआत थी, लेकिन हम लोगों को यही नहीं पता था कि हम लोगों का एंड कैसा होगा. हम सोच रहे थे यार अब क्या होगा कि कपड़े भी पहन लिए, हम लोगों का जो एक रूप था वो भी चेंज हो चुका है, लेकिन अब क्या है. अच्छा ये तो बताओ लड़कियाँ कहाँ हैं? आपके साथ नहीं है? लड़कियाँ कहाँ हैं? आओ. वाव क्या हुआ? वाव बोले आप?
रिकॉर्डिंग दिखाई गई है, पता चला कि मेरी गलतियां कहां पर हैं। गलत पोजीशन। मुझे फीवर और कोल्ड है। लड़के कहां है? शॉपिंग को वाओ क्या हुआ? वाओ बोले आप लोग? बॉम्ब कहते हैं ना, बॉम्ब ब्लास्ट, बिल्कुल उस तरीके से लग रही थी सारी लड़कियां की। खुद सोच रहे थे कि यार अभी क्या थी और अब क्या हो गई। जब एंटर किया तो सबकी निगाहें हम पर ही थी। थोड़ा सा नर्वस फील कर रहे थे क्योंकि पहली बार हील्स पहनी है, पहली बार ड्रेसेस पहनी है और लड़कों के सामने और कोचेस के सामने अजीब सी फील आ रही थी। यार आज तो मेरे फाइटर्स गायब ही हो गए, सब मॉडल्स और एक्ट्रेसेस और हीरोज लग रहे हैं आजकल। मुझे भी ऐसा लग रहा था यार, मुझे भी ब्लेजर मिलता तो अच्छा होता, ऐसा मुझे भी जलन हो रही थी मुझे लड़कों को देख के। मंजीत, हाउ यू फीलिंग? I've never seen you in this kind of avatar. बहुत अच्छे लग रहे हो आप। उन्होंने मुझे एक बात बोली थी वहाँ पे VLCC में। उन्होंने कहा कि अगर पंचेस मिल जाए मुझे केज में, मैं वो खा लूँ। ये नहीं होता मुझसे। गुडलीन, जिमी शेगल का फोन आया था। बोला आज मैंने VLCC में उसको देखा और मुझे साइन करना है अगली पिक्चर के लिए। Superb यार। All of you looking superb. I'm so impressed. डांसर के लिए तो कुछ होगा। साहिब भाई खड़े होकर दिखाओ ना। साहिब भाई डैनियल सर तो एकदम से चेंज है बिल्कुल। कभी कौन पैड में नहीं, मैंने उनको कभी नहीं देखा तो बहुत अच्छे लग रहे थे। इंडियन फिल्म्स देखते हो आप लोग घर पे? Who's your favorite Bollywood actor? Katrina Kaif. आपका? अक्षय कुमार। Wow. आपका favorite? सुप्रीम। Thank you. कौन है favorite? शिल्पा शेट्टी। अरे यार मेरा क्यों बोला यार? So Dan, you were gonna say my wife? You like my wife? Seriously? No, we're waiting for you. How challenging is it for you? Now you tell us, who's the favorite Bollywood actor you like? After my wife, my favorite is Deepika Padukone. I think she's fantastic. I like how he rephrased that quickly. After my wife. पूरे इंडिया में आप लोग लड़ रहे हो और अगर आपको ये प्लेटफॉर्म नहीं मिलता तो आप क्या करते हैं उसके बाद? जैसे आप बोल रहे हो 1,000-2,000 के लिए आप लड़ते हैं, वापस जाते हैं, उसमें आप ना अपने घर को सस्टेन कर पाओगे ना, मतलब आपको एक अच्छी नौकरी या ट्रेनिंग नहीं कर पाओगे। आप या फाइट कर सकते हो या नौकरी कर सकते हो, दोनों चीज़ें नहीं कर सकते। तो आपको एक ऐसा प्लेटफॉर्म चाहिए जिसमें आपको वेजेस ऐसे अच्छे मिले जो आपको जॉब चाहिए नहीं। आप फाइट करो, लड़ो, ट्रेन करो और आगे बढ़ो। सो आई होप SFL गिव्स यू दैट प्लेटफॉर्म। लाइफ में फर्स्ट टाइम ऐसा देखा है कि इंडिया में कोई ऐसा बिजनेस मैन भी है कि भाई जो खिलाड़ियों के लिए सोचता है। थैंक्स टू डैन, सानिया, माय होल टीम। आई लाइक टू रैप दैट अप बाय सेइंग दैट द मैन हु मेड इट ऑल पॉसिबल फॉर ऑल ऑफ अस, द मैन हु हैज प्रमोट MMA इन इंडिया। Welcome you all, my semi-finalists. Thank you, sir. Woo! Yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Ek aur fight you have to win and then you're straight in the final. Sabse zyada main abhi acknowledge karunga Sandeep, Isaac aur Priyanka, kyunki aap log jeete the knockout submission se. Hats off to you guys. Well done. So, let's celebrate. This is for all of you, for all the hard work you've put in, the blood, the sweat, the glory, and to my semi-finalists. Cheers to everyone. Enjoy the evening, please. Raj sir ne kaha ki bhi music start kiya jaye aur aap logo ki ab party night start ho chuki hai. Main wahan pe bahut
बहुत एंजॉय कर रही थी क्योंकि सुबह से नई नई चीज़ें करने को मिल रही थी जो आज तक लाइफ में नहीं हुई और रॉयल्टी फील हो रही थी कि हम किसी लेवल से उठ के हायर लेवल पे पहुंच गए हैं आज। Today's whole day experience was fabulous. It was very classy. Just made you feel special, you know, made you feel important. It was definitely a good day and worth being a fighter. जब हम सुबह उठे तो सारा घर शांत था। संदीप भैया, राजेंद्र भैया तीनों बैठे हुए थे। मैंने संदीप भैया और राजेंद्र भैया को बोला कि मुझे थोड़ा सा बताओ कि मैं कैसे करूँगी फाइट। तू बहुत कट्टर है, तेरा अपने अंदर गाना पता है, तू जब भी नचगी तो सरदार नहीं मारेगी, तू उसको देख ली। तीन राउंड में एक एक मार। किक को यूज़ करना है तो कितनी रेंज होनी चाहिए, टाइमिंग कैसे होनी चाहिए, उसके लिए मेहनत करनी जरूरी है। मैं कोशिश करूँगी ग्राउंड में ना आने की, कोशिश करनी ही ग्राउंड में। तो हमने भी ना जाना था, हम भी ग्राउंड में गए थे, खिलाड़ी जहाँ उसके मुँह का लगा सीधा गला पकड़ा है, उसने और कुछ नहीं देखता, चौक चाक और उसके बाकी चौक ना लगते उसका। राजेंद्र भैया बोल रहे थे कि मेरी आजिक भैया के साथ फाइट है, तो मैं कैसे करूँगा फाइट? जो मारेगा तेरा लात वो सुवारी थाई पे या ऊपर पकड़ती मार, तेन मार ऊपर से पकड़ती गिरना बस, इसकी लात में वो ना है पावर पूवर, सिर्फ यू हवा झटके दिखावे। जीतेगा तो दिमाग थी, जीतेगा ध्यान रख लिया, कभी खेला सोचा कि मैं सुना नीचे से पकड़ लिया जान लगा दूँ, पहली फाइट वाला काम मत करिए बस। मैं तेरे गारंटी दे रहा, मेरे फाइट जीतते मैं अपना आप करवा दूँ तेने, मैं अपना आप तो खड़े खड़े जीतवा दूँ तेने। फिर दोपहर को सानिया मैम और डीजे सर, एलन सर और कमाल सर आए, आज की ट्रेनिंग के पहले मैं ये चाहता हूँ कि हम राजेंद्र और गुरलीन की जो फाइट वीडियोस है हम वो देख करके उनके जो मिस्टेक्स है वो जरा बता करके फिर आगे के और डेवलपमेंट कर सकते हैं हम। लेकिन हम ये चाहते हैं कि ये जो भी मिस्टेक्स हम एक्सप्लेन करेंगे वो सिर्फ उनके लिए रहेगा, आप सब लोग नहीं रहेंगे। Okay guys, first we will do evaluation for Gurleen and Rajinder and after that for Monica and for Isaac. All right. सबको बाहर भेज दिया गया, फिर मैं और गुरलीन और बाकी सब कोचिस बैठे हुए थे। फिनिश द केक, योर हैंड्स आर डाउन। मुझे फीवर और कोल्ड है। एंड वी विल ऑल स्टार्ट विद द ओपनिंग सर्किट टुगेदर। हम इतना उस लगभग तीन घंटे की ट्रेनिंग में इतना नहीं थकते जितना हम सात मिनट की ट्रेनिंग में थकते थे। सबको बाहर भेज दिया गया, फिर मैं और गुरलीन और बाकी सब कोचिस बैठे हुए थे। स्टार्टिंग गुरलीन की फाइट से रिकार्ड हुआ। फाइट, आर यू रेडी? फाइट। ओके स्टॉप। You strike first with your leg and you don't have a distance. Do you see? Now she can go double leg or single leg and goodbye, Gurleen. You will go on the ground again because Monica will do that. Now you have a half guard and your legs are open. When you're in a half guard, you must lock her leg. Okay?
तेरा लेफ्ट हैंड फ्री है यहाँ पे, तेरा लेफ्ट हैंड सिर्फ बाहर निकाल के उस पर बेस करके बाहर आना था। जब मैंने वीडियो देखी तो मुझे लगा कि मेरा ग्राउंड थोड़ा वीक चल रहा था, तो मुझे स्टैंडिंग में लेना चाहिए था। ओके, दिस सी नाउ शी इज मूविंग ऑन द लेफ्ट साइड। स्टैंड अप। शी इज मूविंग देयर, यू आर गोइंग हियर। व्हाई? इफ शी इज मूविंग देयर, यू आर गोइंग हियर। यू कट हियर। कट। सी। ओके, देयर ही इज गोइंग देयर। बम। हियर। जब भी रिकॉर्डिंग दिखा रहे थे तो मेरे दिमाग में यही चला था कि इसके बाद जब मेरी फाइट दिखाएंगे तो जैसे गुरलीन की जो गलतियां उन्हें बताई जा रही है कोचेस के द्वारा, तो वो मेरी भी गलतियां बताएंगे और मुझे कहीं ना कहीं इस चीज का फायदा नेक्स्ट फाइट में मिलेगा। What should have been his positioning there at that point? ये टाइम पे पैर स्प्रॉल करना था तेरे को, पैर स्प्रॉल करना, डायरेक्ट तेरे पास हेडलॉक आता था और वहाँ से तेरे पास चॉइस था पंच मार के बैक लेना या पोजीशन चेंज करना। ये टाइम पे यहाँ पे कुछ नहीं, उसने अगर तेरी तरफ अपना सर आगे पुश किया ना तो तू नीचे गिर जाएगा और वो ऊपर आएगा। कई बार फर्स्ट राउंड के अंदर मेरे हाथ में उसकी गर्दन आ चुकी थी और हो सकता था कि अगर मैं थोड़ी सी मेरी अगर टेक्निक परफेक्ट होती तो मैं फर्स्ट राउंड में ही फाइट खत्म कर सकता था। तेरा गिलेटिन जो तू लगा रहा है ना, वो फेल क्यों हुआ यहाँ पे? एक्चुअली वो पोजीशन टाइट है, तो उसको चोकआउट कर सकता था वहाँ पे, लेकिन क्यों छुट गया? क्योंकि तेरा पैर ऐसा है, जब तू गिलेटिन लगा रहे हो तो सॉरी गार्ड। मैं केज में फाइट लड़ रहा था, मेरे दिमाग में सिर्फ यही थी कि मुझे जीतना है, पर मेरे को ये नहीं पता था कि मैं अंदर क्या कर रहा हूँ, किस तरह लड़ रहा हूँ, क्या पंच मार रहा हूँ, किक मार रहा हूँ, ग्राउंड में किस तरह ले रहा हूँ। पर जब मैंने अपनी रिकॉर्डिंग देखी तो मुझे पता चला कि मेरी गलतियाँ कहाँ पर हैं। गलत पोजिशन, जब तू अगर लेग किक जब मार रहे हो ना, कभी भी ये पोजिशन से नहीं मारो, ऐसे मत मारो। तो यहाँ पर होना चाहिए, यहाँ पर तू मार सकता है, यहाँ पर मार सकता है, लेकिन अगर तू यहाँ पर है उसका अप किक जो है ना डायरेक्टली मुंह पे आ जाएगा और वो अलाउड है। जो रिकॉर्डिंग दिखाई गई है मुझे बहुत अच्छा लगा, क्योंकि जो मेरी गलतियाँ थी मुझे इसके बारे में नहीं पता था, क्योंकि मैंने अपनी फाइट नहीं देखी थी। सो अभी तक जब तू ग्राउंड पे है तो तेरे ग्राउंड पोजिशनिंग जो तुझे बैलेंस देगा वो समझना ज़रूरी है। तो अभी जब तू प्रैक्टिस करेगा सिर्फ उसी पर कर, कि जब मैं घुटने पे हो तो वहाँ से बैलेंस कैसे रखना, ठीक है? सेकंड पॉइंट है, तो जब गिलेटिन लॉक जब लगाएगा तो बराबर हैंड पोजीशन कैसे होना चाहिए वो सीख लो दोनों भी सर से। शायद मेरी तो काफी गंदी फाइट गई थी मुझे लग रहा था, क्योंकि पिछली बार मेरा वेट कट होने के कारण बहुत ज्यादा वीकनेस आई हुई थी। नो स्टॉप। Your mistake here is because it's wrong leg. मैं अपनी फाइट खुद देख के बोर हो रही थी, तो ऑब्वियसली दूसरे लोग जब फाइट देखेंगे तो कितने बोर होंगे, तो मेरे को हो रहा था कि मैंने जितनी गलतियां की है वो मैं सही करूं अपनी गलती। देखे तूने ऐसा सर पकड़ के रखा उसका, उससे अच्छा ये भी चाहिए, ये कंट्रोल, ताकि उसका जो लेफ्ट हैंड है ना वो लेफ्ट हैंड भी पंच नहीं कर सकते तेरे को, उसके ऊपर वो शोल्डर पे पूरा कंट्रोल है। और एलन सर ने बोला तेरे को पता है कि तेरा ग्राउंड अच्छा है, तो तू पोजीशन चेंज करेगी तो तेरे को कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ओके, हियर यू विन बिकॉज़ ऑफ दैट, बट विद गुरलीन इट विल नॉट गो। ओपोनेंट बहुत इजी था इसलिए तुम बहुत इजी चले गए, अगर स्ट्रांग रहता तुम नॉकआउट हो। एक ही पोज में तीनों राउंड मैंने एक ही स्टाइल में किए हैं, तो मेरे को बहुत गंदा फील हो रहा था। Ooh, nice. Hands up. Always. See? When you finish the kick, your hands are down. Stop. You see?
this one. Your left arm which is over, that also has to go under his right arm to get an underhook. Then you control the cage. Okay, this is good control here. Hooks can go deeper in, so easier to flatten him, you know. I knew I was on top of Siddesh. I could have finished off, but if I had a little quicker, it could have been a little shorter. Siddesh is boxing level compared to Rajinder. Yeah. At least 3 punches in 1 second, and his 1-2 hook comes very fast. So in the time that you drop your hands, and if he's in close, he'll put you to sleep for sure. I wasn't specifically thinking of Rajinder, but then I know now that, okay, I have to have my guard up this time because these two are completely different opponents. The hand has to come up. If you have to win this fight, you have to be very, very smart. The coaches, I think they were more or less happy with the way the fight went. Video evaluation होने के बाद हम लोगों को briefing के लिए बाहर बुलाया गया. Good evening, fighters. Good evening, sir. कैसे हो आप लोग? Good. आज हम लोग combined training करने वाले. We'll mix our conditioning training, our explosive training, our stand-up technique, ground technique all together with a circuit. Normally, हमारी इस दिन 10 training होती है और अब्बास सर में training कराते हैं, पर आज सब जो coaches हैं सब अलग-अलग training करवाएंगे. Sanya, Alan will be working specifically on some fighters. And we'll all start with the opening circuit together. Are you okay? मुझे fever और cold है सर. मुझे अब अपना checkup करवाना चाहिए. And we'll all start with the opening circuit together. 5, 4, 3, 2, 1. हम इतना उस लगभग 3 घंटे की training में इतना नहीं थकते जितना हम 7 मिनट की training में थक गए. मुझे फीवर और कोल्ड है सर. मतलब जब आप फाइट किया था तब तभी वैसे लग रहा था. उसके बाद से हो रहा था लेकिन फिर मैं सोचा था ठीक हो जाएगा लेकिन अब ज़्यादा और लग रहा है मुझे. फाइटर जो है हर बार अगर ऐसे पोजीशन है तो आप इमीडिएटली डॉक्टर के पास जाना चाहिए क्योंकि अगर हमने डिले किया तो हो सकता है आपके ट्रेनिंग आपके परफॉर्मेंस पे और फाइट पे इफेक्ट पड़ेगा. सो संदीप आप इमीडिएटली डॉक्टर के पास जाइए ठीक है. थैंक यू. जितना मेरे अंदर विल पावर थी कि भाई मैं ठीक हो जाऊंगा ये आज ये कल तो मैं सब कुछ मैंने ट्राई करके देखा लेकिन फिर मुझे लगा कि मुझे अब अपना चेकअप करवाना चाहिए. सर्कल ट्रेनिंग में 7 स्टेशन थे. हर स्टेशन में एक कोच खड़ा हुआ था और सब कोचेस के साथ एक एक मिनट की प्रैक्टिस करनी थी. माई स्टेशन ओवर हियर इज गोइंग टू बी 1, 2 हुक बैक राइट 2 किक्स बैक 2, 1 हेड दैट्स माई स्टेशन. I was really excited for that day's circuit because we had everything, you know. We had kickboxing with Daniel sir, we had Muay Thai with Sanya. 1, 2, up. Okay, flying knee. And we had strength and conditioning in it. You squat, you shoulder press. You down, you squat, you shoulder press. We had boxing with Kamal sir. We had ground and pound with DJ. 1, 2, 3, 4, 10. 1, 2, 3, 4. With Alan sir, we had like, you know, our different jiu-jitsu, push-ups and sit-outs. 1, push-up, 2, push-up. So I was definitely excited for what was up ahead. Start. 1 minute timing thi aur uske baad sirf 5 ya 10 second ka rest tha. Mere starting jo dummy se hui. Again, ready. एक MMA fight में stand up, takedowns और ground fight है और उसके अलग अलग techniques, अलग अलग breakdown है. So the circuit training helps the fighter to work at a different station with a new trainer and a new technique at every station. So that particular circuit workout is very very helpful. Helps to work the cardio, helps to work the conditioning and keeps the fighter's mind active and alert throughout the circuit training. Change, change. 5, 4, 3, 2, 1, now! Run. Ah.
क्लोज रेंज नहीं मारा, हाँ क्लोज रेंज। कमाल सर ने फुटवर्क सिखाया, अगर ओपोनेंट आ रहा है तो कैसे फुटवर्क करना चाहिए, तो सर ने सिखाया डॉज कैसे करने का, डकिंग, ये सब सर ने सिखाया। When you do that, head up, head up, up, look in the sky. Because if you do that, I have a guillotine choke. Hey, papa. One of the biggest problems I face is understanding range. I kind of mix up the ranges, like, you know, the kicking range and striking range and boxing range. That's what I need to work on. नीस जो मैंने कभी अपनी फाइट में यूज़ नहीं की थी वो सीखी मैंने, और मैं कोशिश करूँगी अपनी अगली फाइट में यूज़ करने के लिए। Kamal, I think is one person who is really good at his sport. He knows what his boxing is, and he is one person here from whom I can really learn a lot. Time's up. Snake. Speed. बॉक्सिंग के अलावा मुझे नी और ग्रैपलिंग बहुत पसंद आया, खास करके नी, और नी में मैंने ज़्यादा प्रैक्टिस की और मेरी अभी अच्छी हो गई। So we had a dummy and we had to go striking like with full crazy power, and what he was trying to perfect was like, you know, the angle at which we strike. He was telling us how important it is to keep our elbows firm when we throw punches on ground. Let's go. Hey. Ah, come on, Prega, no giving up. Come on, stamina. Let's go. After the 7 rounds, we were like totally exhausted, you know. 10 seconds, come on, last 10 seconds. Fight kar, khali fight kar, willpower use kar, fight kar. Really tough training, because by the time I reached the last station, I was gassed out. I think it happened with most of the other guys as well. Everyone is basically gassed out. You know, the 7 minutes jo my training hui, हम इतना उसमें लगभग 3 घंटे की ट्रेनिंग में इतना नहीं थकते जितना हम 7 मिनट की ट्रेनिंग में थक गए। After a fine day of training, a real gruesome day, came back, had dinners, chilled out for some time, and went to bed. Hello and welcome to SFL Challengers. आज है पहली semi-final fight, the true test of strength. And grit remains.